हेलो, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल में। आज मैं आप सबको बताने वाला हूं कि आप अपने नाम का रिंगटोन कैसे बना सकते हो। तो चलिए हम टाइम वेस्ट न करते हुए सीधा हम स्क्रीनशॉट पे चलते हैं। इसमें मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता रहूँगा। प्लीज़ वीडियो को एंड से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिए, इसमें आपका फ़ायदा है। और चलिए हम अपने ब्राउज़र पे चलते हैं, गूगल पे, और यहाँ पे आपको अपना नाम टाइप करना है, जो भी आपका नाम हो। जैसे कि मैं करता हूँ, मेरा नाम है राजीव बोस, RAJIVBOSS। और ये देखिए नीचे आ गया राजीव रिंगटोन। इसको अपन दबा लेते हैं और ये पेज खुल जाएगा आपके सामने जस्ट फर्स्ट नंबर पे। इसको ओके करना है और एक सेकेंड, ये मेरा लॉक है। और बस थोड़ा सा नीचे आ चाहिए। थोड़ा सा नीचे आने के बाद आपको दिख जाएगा, ये देखिए डाउनलोड। आप चाहे तो सुन भी सकते हैं, जैसे कि देखा देता हूँ, सुन लो एक बार। सॉरी, थोड़ा नेट स्लो चल रहा है। राजीव बॉस कॉल उठाइए। देखिए आप देख सकते हैं ये चालू। राजीव बॉस। उसके बाद आप चाहे तो यहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हो। रसगुल्ला रसगुल्ला रसगुल्ला। दोस्तों ये मेरी पहली वीडियो है, आप सबके मदद की बहुत ज़रूरत है।